अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज मैं आपके साथ बिल्कुल नए स्टाइल के पकौड़ों की रेसिपी शेयर कर रही हूँ चले हम बनाना स्टार्ट करते हैं एक पतीली में मैंने पानी ले लिया है आधा भर लिया है मैंने पतीली को सबसे पहले हम इसके नीचे फ्लेम ऑन कर लेंगे फ्लेम आपने इसके नीचे मीडियम रखनी है आधा चम्मच ले लिया है मैंने नमक का वो मैंने इसमें डाल दिया है अब पानी के अंदर हम एक उबालने आएंगे ये उबाल आ गया है पानी में आधा पैकेट ले लिया है मैंने नूडल्स का वो हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से डाल दिएगा जो हिस्सा रह जाएगा वो चम्मच की मदद से दबा कर इस तरीके से अंदर कर दिएगा आराम से अंदर हो जाएगा आपने नूडल्स को हाफ़ कुक करना है मतलब इसको फिफ्टी परसेंट पकाना है आधा आपने इसको कच्चा रखना है ये देखें ये आधे पक चुके हैं इतना ही आपने इसको पकाना है अब हम इसको छानने की मदद से छान लेंगे और इसका सारा पानी निकाल लेंगे अब एक बड़े साइज़ का बाउल ले लिया है मैंने और जो नूडल्स हमने छाने थे वो हम इसके अंदर निकाल लेंगे आधा कप ले लिया है मैंने बारीक कटी हुई प्याज का बिल्कुल बारीक कटी हुई है ये वो मैंने इसमें डाल दी हैं दो मैंने हरी मिर्चें ले ली हैं बारीक कटी हुई वो मैंने इसमें डाल दी हैं दो चम्मच लिया है मैंने पुदीने का बारीक कटा हुआ है तीन चम्मच लिए हैं मैंने कॉर्नफ्लॉर के वो डाल दिए हैं इसमें चिकन क्यूब काट के मैंने आधा ले लिया है इसके अंदर हम दो चम्मच पानी के डालकर इसे पानी में मिक्स कर लेंगे वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे वन फोर टी स्पून मैंने इसमें डाल दिया है नमक का चाय वाला चम्मच नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं आधा चाय का चम्मच मैंने इसमें डाला है सुरख लाल मिर्च पाउडर का अब पाँच चम्मच मैं इसमें भरकर डाल दूँगी बेसन के इस तरीके से भरकर डाल दिएगा आधा कप ले लिया है मैंने पानी का पानी आपने इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करें और साथ जो बेल आइकन का बटन होता है उसे लाजमी दबा दिया करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले अब बाकी का पानी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे मिक्सचर को अच्छे तरीके से मिक्स करते जाइएगा ये देखें सारा मिक्सचर मिक्स हो गया है आपने बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं करना है इतना ही गाढ़ा रखना है अब मैं आपको बता देती हूँ आपने इसके पकोड़े किस तरीके से बनाने हैं इस तरह से थोड़ा सा उठा लीजिएगा हाथ से और दूसरे हाथ पर रख लीएगा जिस तरह जलेबी में बल होते हैं उस तरीके से इसको फोल्ड कर लिएगा ये देखें इस तरीके से जिस तरह से जलेबी होती है ये उस तरह से बन गया है सारे पकोड़े इसी तरीके से बना लिएगा तेल हमने पहले ही गरम करने रख दिया था आपने इसको लो फ्लेम पर फ्राई करना है ये देखें जलेबी की तरह पकोड़ा बनाकर मैंने इसमें डाल दिया है सारे पकोड़े इसी तरीके से डालते जाइएगा और एक साइड से इसको गोल्डन ब्राउन कर लिएगा ये देखें एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे और दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे ये दोनों साइडों से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं हम इसको छानने की मदद से निकाल लेंगे अच्छे तरीके से इसका तेल निकाल लीजिएगा ये सारे निकाल लिए हैं मैंने हम इसको डिश आउट कर लेते हैं नए स्टाइल के पकोड़े बनकर बिल्कुल रेडी हैं कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा कि इस रेसिपी का क्या नाम होना चाहिए और इस रेसिपी को घर पर ट्राई करिएगा और लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा